देखिए दोस्तों, अपराजिता का पौधा में कितना फूल खिले हैं। आज इसको हम लोग तोड़ेंगे और इसका काढ़ा बनाएंगे। आप लोग को दिखाते हैं काढ़ा किस तरह बनता है। बहुत ज़्यादा खिला है। हल्का ब्लू है, ब्लू ज़्यादा है। देखिए थोड़ा सा वाइट टाइप का है। किसका किसका घर में है कमेंट कीजिएगा। और अभी बारिश का समय में काढ़ा बना कर ज़रूर से ज़रूर पिए। पीने से फ़ायदा होता है। सर्दी खांसी कुछ भी रहने से चला जाता है। ना सारा मिला। अब कल तोड़ेंगे, ना सारा तोड़ेंगे। देखिए इसको हम काढ़ा बनाएंगे। काढ़ा आप लोग को दिखाते हैं किस तरह बनता है। हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। अभी शाम का टाइम है। देखिए मौसम कैसा किया है। हम लोग का घर में सामान आटा गिरा हुआ है। अब ये लिंटन ढलाई होगा। ये देखिए गिरा के रखे हैं और इसका हम अभी काढ़ा बनाएंगे जो तोड़े हैं। आप लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चलते हैं, डाल दीजिए, पानी डाल देते हैं। देखिए बनने वाला है। इसको उबालेंगे। ये उबलेगा ना, ब्लू कलर का हो जाएगा। देखने में लगेगा कि दवा है। ये उबलेगा। देखिए दोस्तों, इसका कलर चेंज हो गया है। देखिए ब्लू हो गया है चेंज। ये एकदम कलर हो गया है दवा का कलर। अब इसको हम लोग पिएंगे। ठंडा थोड़ा सा होने देंगे उसके बाद। इसलिए इसको हम चूल्हा को बंद कर दिए हैं। ये देखिए कलर आप लोग को दिखाते हैं। ब्लू हो गई कलर। इसी को हम लोग पिएंगे। जितना सर्दी खांसी सब चला जाएगा। मेरा आवाज़ भी पेट गया है सर्दी खांसी से। ये देखिए मेरा काढ़ा तैयार है। अब हम लोग पिएंगे इसको। दे दिए हैं सबको। ये देखिए देखने में किस तरह दिख रहा है। ये है घरेलू उपाय है, आप लोग भी कीजिए।